Hello everyone, welcome to ComScholar. In this video lecture, we are going to study another chapter of business statistics, that is skewness, moments and kurtosis. Before I start this chapter, I must say that this is one of the tricky chapter. There are hardly 2-3 chapters in this subject that we can say that it is tricky as well as the time consuming, because you have seen in the earlier chapters most of the things that you have already done: mean, mod, median, standard deviation, quartile deviation, these all things that you have done. Only the things that you have to keep in mind, that is in this subject basically application based question will be asked. But from this chapter, you can say this chapter is little bit tricky. Why I am saying that this chapter is tricky? The thing is because of the formulas, because there are a lot of formulas in this chapter, and it is very difficult to keep in mind all the formulas, because formula aise hain sometimes you feel like very hodgepodge, like bahut hodgepodge jata hai. And but the thing is once you understand each and everything, agar aap ek bar mein ka samajh gaye, then will go very fine, tab to sab kuch smooth chalega. But agar aapne ek bar mein isko dhyan se nahi samjha, koi nahi. But jab bhi padho, the thing is that your focus should be only in this. Okay, so let's start this chapter, that is skewness, moments and kurtosis. But in this video lecture, we will talk about only one topic, that is called skewness. Hum aaj sirf aur sirf skewness padhenge ki skewness hota kya hai aur hum usko padhne ki zarurat kyun hai. See, in the previous two chapters we have discussed various measures, like measures of central tendency as well as the variability in the distribution, but they don't reveal the entire story. How? Because there are other things that we need to understand, like how to find the real characteristics of the distribution. Real characteristics in the sense, because we can't determine the nature of the distribution only on the basis of the central tendency or the variability, because there are many other factors also. Skewness in the sense, agar main skewness ka matlab likhu, that is called asymmetric, and I hope now you are all familiar with this word. What is asymmetrical or what is symmetric? Symmetric distribution in the sense, like where mean, mod and median, all of them are equal. And asymmetrical means koi bhi agar ek, means any of these, mean, mod, median, if any of these are different, then they are called asymmetric data. Okay, chalo, let me explain you with the help of a diagram. See, these are the two diagrams. This will be called as symmetrical distribution, and this will be called as asymmetrical distribution.
Now, how can we see that this is a symmetric or this is asymmetric? सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन भी मैंने आपको ऑलरेडी एक आइडेंटिटी बता दी है, क्या बताई है मैंने, जहाँ पर मेन मॉड मीडियन तीनों इक्वल हो। बट अगर हमें तीनों की वैल्यूज ही ना गिवन हो, आई मस्ट से लाइक अगर आपको ये दो डायग्राम दे जाए एंड नाउ यू आइडेंटिफाई विच इज़ ए सीमेट्रिक विच इज सीमेट्रिक, देन हाउ विल यू आइडेंटिफाई? द थिंग इज दिस इज द फ्रिक्वेंसी ग्राफ जो बनाए एंड जस्ट आपको मैंने फ्रिक्वेंसी पॉलीगन में आना है, दैट मीन्स यू नीड टू ज्वाइन ऑल दिस पॉइंट्स, ऑल दी मिडल पॉइंट्स ऑफ दी frequency, and when the data is exactly like bell-shaped curve, then it is called symmetric. And the when then the data is not bell-shaped curve, then it is called asymmetric distribution. That's it. ठीक है, तो अभी हमने क्या समझा, that is skewness. तो स्क्यूनेस क्या बोलेंगे, दैट मीन्स वेन वेन एवर अ सीरीज इज नॉट सिमेट्रिक देन इट इज कॉल्ड स्क्यूनेस और ए सिमेट्रिक। ओके, सो यू कैन से स्क्यूनेस रेफर्स टू दी ए सिमेट्रिक और यू कैन से अ लैक ऑफ सिमेट्री इन द शेप ऑफ अ फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन। ऑलराइट, अब इसको थोड़ा और एक्सप्लेन अच्छे से समझते हैं। अभी मैंने आपको सिर्फ एक फ्रीक्वेंसी पॉलीगन के थ्रू बताया है, लाइक हाउ कैन वी आइडेंटिफाई विद द हेल्प ऑफ दिस, लाइक विच वन इज सिमेट्रिक एंड विच वॉज इज विच वन इज एसिमेट्रिक। बट नाउ वी नीड टू अंडरस्टैंड दिस मीनिंग इन डेप्थ। ओके, सो लेट मी अंडरस्टैंड विद दिस अनदर ग्राफ। दिस इज द ग्राफ एंड दिस इज द पॉइंट वेयर मीन mod and median all of them are equal, and you know very well when this in this situation this distribution will be called as symmetrical distribution. Okay, now let's make one more diagram. This is the data. अब ये आपके पास डेटा है, अब यहां पर क्या है देखिए, दिस इज मॉड, दिस इज मीडियन एंड दिस इज मीन एंड एंड दिस मीन मीडियन एंड मॉड। सी दिस इज अ सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन, आप समझ गए, एंड बोथ ऑफ देम दिस बोथ ऑफ देम आर एसिमेट्रिकल, बोथ ऑफ देम आर एसिमेट्रिकल, बट there is a slightly different in this diagram also. This will be called as skewed to right, or you can say positive skewed distribution, and this will be called as skewed to left or नेगेटिव स्क्यूड। ध्यान से समझते हैं, ठीक है, देखिए क्या है इसमें, क्या लिखा है मैंने यहाँ पर, लिखा है स्क्यूड टू राइट, मतलब क्या है, आप जरा यहाँ पर देखिए इसकी जो ये टेल है ना, यहाँ देखिए ये राइट वर्ड शिप देखिए बहुत लंबी जा रही है, इसलिए इसको बोलते हैं स्क्यूड टू राइट। एंड यहाँ पर देखिए इसकी टेल जो है लेफ्ट वर्ड में देखिए यहाँ पर काफ़ी लंबी है, सो दिस विल बी कॉल्ड स्क्यूड टू लेफ्ट। अब यहाँ पर इसका मतलब समझ लेते हैं कि ये पॉजिटिव और नेगेटिव स्क्यूड का मतलब क्या है। पॉजिटिव स्क्यूड कब बोलेंगे, व्हेन द मीन इज मोर देन मॉड एंड व्हेन मीन इज लेस देन मॉड, देन इट विल बी कॉल्ड
नेगेटिव स्क्यूड, ये ध्यान से समझना। अब ये नेगेटिव और पॉजिटिव ये कैसे पता लगेगा कि मोड ज़्यादा है या कम है, वो कैसे पता लगेगा? पहले समझते हैं कि हमें जैसे ये पॉजिटिव स्क्यूनेस की रीजन मिलती कैसे है। जैसे मान लीजिए मैं आपको अगर कोई डेटा दूँ, सपोज इफ आई टेक अ टेस्ट, अ स्मॉल टेस्ट, ठीक है, एंड द स्कोरिंग इज फ्रॉम 1 to 5, ऑल राइट। एंड सपोज मैंने आप सब एक क्लास का एक छोटा टेस्ट लिया, 5 मार्क्स का लिया, एंड सपोज 80% ऑफ द स्टूडेंट्स गॉट मार्क्स बिटवीन 1 टू 2, तो कौन सी सिचुएशन आएगी आपके पास? आपके पास आएगी स्क्यू टू राइट। क्यों? क्योंकि देखिए अगर मैं यहाँ पर इसको मार्क कर दूँ 0, 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है, तो मार्क्स मेरे मिलने बेसिक बेसिकली सबके कहाँ पर आ रहे हैं? 0 एंड 2 के बीच में आ रहे हैं, ठीक है, 1 एंड 2 के बीच में आ रहे हैं, ठीक है। तो इस केस में क्या भाई, यहाँ पर कोई सी चीज़ आपकी स्क्यू टू राइट, ठीक है। एंड ऑन दी अदर हैंड इफ द स्टूडेंट्स गोट मार्क्स बिटवीन 3 to 4, देन इट विल बी सिचुएशन लाइक स्क्यू टू लेफ्ट, ऑल राइट। सो यहाँ पर मतलब यह है, देखिए होता क्या है, जैसे मीन क्या होने का, मीन जो है ज़्यादा है मोड से। क्या मतलब है? जैसे मान लो सपोज इफ आई गिव अ सीरीज, सपोज दिस लाइक 1, 2, 3, 4, 5, ओके, एंड सपोज मैं आपको एक और दो फिगर और दे दूँ, सपोज 10 एंड 20। अब इसका एवरेज तो चलो ठीक है, बट अब जब आप इसको इंक्लूड करोगे तब आपके मीन की वैल्यू बढ़ जाएगी। ये क्या है बेसिकली, ये क्या आपके ये आउटलायर्स हैं। ये क्या हैं? आउटलायर्स। आउटलायर्स का मतलब समझते हो, मीन्स अनएक्सपेक्टेड, बिल्कुल ही अनएक्सपेक्टेड, बियॉन्ड द रेंज, ठीक है। सो देट विल बी कॉल्ड आउटलायर। सो यहाँ पर क्या है कि मीन जब इसकी वैल्यू आई, जब हमने 5 का डेटा लिया तब तो 0, 1, 2, 3, 4, 5 आया, बट जब हमने दो और एडिशनल डेटा कलेक्ट किए तब उसका जो है वैल्यू कितनी, दैट इज 10, 20, तो मीन की वैल्यू पूरी चेंज होगी। अब वो मीन की वैल्यू बढ़ेगी यहाँ पर कि घटेगी? ऑब्वियसली बढ़ जाएगी। तो जस्ट बिकॉज ऑफ दिस आउटलायर द वैल्यू ऑफ मीन विल बी इंक्रीज्ड। सो इसलिए क्या होता है यहाँ पर, जब आउटलायर जब बढ़ जाते हैं इस केस में तो आपके मीन की वैल्यू बढ़ जाती है। तो इस केस में कहता है कि जब मीन की वैल्यू मोड से बढ़ जाती है देन इट विल बी कॉल्ड एज पॉजिटिव स्क्यूड, ठीक है। एंड ऑन द अदर हैंड इसमें क्या होगा, आप इस सीरीज का रिवर्स ले लो। सपोज इफ आई टेक दिस एग्जांपल, सपोज 10, 11, 12, 13, 14, मैंने 5 वैल्यू लीजिए, अब मैंने दो डेटा और कलेक्ट किए, एक का 0 है, एक का 1 आया। सो इन दिस केस दीज आर द आउटलायर्स, बिकॉज इनसे क्या होगा, इफ आई लाइक कंबाइन दिस, इफ आई टेक मीन इंक्लूडिंग बोथ दिस वैल्यू, सो मीन की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी, कम हो जाएगी, ऑल राइट। सो दिस इज द बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ स्क्यूनेस। स्क्यूनेस मीन्स दैट इज एसिमेट्रिक, दैट मीन्स व्हेन वी हैव एसिमेट्रिक पोजिशन। देखिए हमने जो लास्ट चैप्टर पढ़ा था दैट इज कॉल्ड वेरिएशन, हमने जो अच्छे से पढ़ा था, द डिफरेंस बिटवीन द वेरिएशन एंड द स्क्यूनेस। डिफरेंस क्या है? वेरिएशन बेसिकली टेल्स द वेरियंस इन द डिस्ट्रीब्यूशन, बट स्क्यूड बेसिकली टेल्स द डायरेक्शन, लाइक इन विच डायरेक्शन आर डेटा इज गोइंग ऑन, ठीक है। क्योंकि देखिए मान लीजिए डेटा तो आपको पता चल गया, आपको डेटा पता चल गया डेटा में वेरी है। मैंने जैसे मैं एग्जाम्पल, तो मैंने छोटा सा टेस्ट लिया, 5 मार्क्स का मैंने छोटा सा टेस्ट कंडक्ट किया, ठीक है। अब मुझे पता लग गया कि देर इज अ लॉट ऑफ वेरियंस, मीन्स किसी के 0 आए हैं, किसी के 5 आए हैं, किसी के 2 आए हैं, ठीक है, वेरियंस बहुत हैं। बट हाउ कैन आई से लाइक कि मतलब किसके ज़्यादा नंबर में, मैक्सिमम नंबर पोजीशन जो है किसके आए हैं? सो वो मैं बताऊँगा विद दी हेल्प ऑफ स्क्यूनेस। अब देखिए यहाँ पर मैं इस डेटा से बता सकता हूँ मैं कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स गोट मार्क्स बिटवीन 0 to 2। सिमिलरली मैं यहाँ पर बता सकता हूँ कि मैक्सिमम मार्क्स गोट बिटवीन 3 to 5, ठीक है। एंड इस केस में क्या होगा, मीन्स ऑल दी स्टूडेंट्स आर एवरेज, मीन्स दे गोट मैक्सिमम, मोस्ट ऑफ दी स्टूडेंट्स गोट 3 मार्क्स, ठीक है। सो यहाँ पर आपको यहाँ डेटा को ऐसे इस तरह से रीड करना है। सो स्क्यूनेस बेसिकली टेस्ट द डायरेक्शन ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन, ऑल राइट, लाइक इट मे बी पॉजिटिव और इट मे बी नेगेटिव, ऑल राइट।
नाउ लेट्स अंडरस्टैंड द मेजरमेंट. अब हमने बेसिक पढ़ लिया, नाउ लेट्स कम टू द प्रैक्टिकल पार्ट दैट इज कॉल्ड मेजरमेंट ऑफ स्क्यूनेस. First, we will study moments of skewness under Carl Pearson. पहले Carl Pearson concept पढ़ लेते हैं. Carl Pearson में आपको दो concept पढ़ने हैं. First one is absolute measure. And the second one is relative measure. Absolute का मीनिंग मैंने आपको लास्ट बिट लेक्चर बताया था एंड रिलेटिव का. तो एब्सोल्यूट में यहाँ पर देखना है दैट मीन्स ओनली विद द हेल्प ऑफ ओनली सिंगल वैल्यू इंडिविजुअल फिगर वी कैन आइडेंटिफाई द स्क्यूनेस इन द डिस्ट्रीब्यूशन. सो यहाँ पर देखिए स्क्यूनेस कैसे पता लगाएंगे, या आप ध्यान से देखिए. अभी हमने जो डेटा बनाया स्क्यूनेस कब देगा, पॉजिटिव नेगेटिव कब देगा, मीन्स व्हेन द मीन इज मोर देन इट विल बी पॉजिटिव, व्हेन मीन इज लेस देन मोड देन इट विल बी नेगेटिव, एंड व्हेन बोथ ऑफ देम आर इक्वल इसका मतलब क्या हुआ, देन इट विल बी कॉल्ड सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन. वेरी सिंपल. सो यहाँ पर हम क्या एब्सोल्यूट फिगर में क्या आना है, हम बस कंपेयर करना है बिटवीन द मीन एंड मोड. सो एब्सोल्यूट टर्म में क्या होगा, व्हेन द डिफरेंस बिटवीन द मीन एंड मोड, दैट्स इट. बस ये बताया मैं, अगर ये पॉजिटिव हुआ तो पॉजिटिव स्क्यूड, नेगेटिव है तो नेगेटिव स्क्यूड, दैट्स इट. नाउ इन द केस ऑफ रिलेटिव द थिंग इज न्यूमरेटर इज सेम बट वी डिवाइड विद द स्टैंडर्ड डेविएशन. दैट मीन्स वी आर कंपेयरिंग द मीन विद द मोड बट विद रिस्पेक्ट टू वेरिएशन. ठीक है, बिकॉज स्टैंडर्ड डेविएशन क्या बताता आपको, वेरिएशन. ऑल राइट, सो बहुत सिंपल है, बस आपको एक चीज़ को ध्यान से देनी है. इन दिस केस आपको कभी कभी जो है यहाँ पर मीडियन का भी आपको सहारा लेना पड़ेगा. कैसे लेना पड़ेगा, अब आपके ऊपर क्या पड़ रहा है, देखो स्क्यूनेस पड़ रहा है, दैट मीन्स एसिमेट्रिक. एंड व्हेन द मीन मोड मीडियन, जब हम तीनों का रिलेशन पढ़ते हैं तो क्या पढ़ते हैं, फॉर्मूला क्या पढ़ते हैं, हम कैसे निकालते हैं मोड, कैसे निकालते हैं मोड इक्वल टू 3 median - 2 mean. ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, मान लो जैसे आपको एब्सोल्यूट निकालना है, आपको मीन भी गिवन है, मोड गिवन नहीं है, मीडियन गिवन है, मीन गिवन है एंड मीडियन गिवन है, मोड गिवन नहीं है. तो इन दिस केस आपको मोड इस तरह से निकालना पड़ेगा, दैट मीन्स 3 median - 2 mean. ऑल राइट, सो लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर. फॉर अ सर्टेन डिस्ट्रीब्यूशन द मीन इज 200, मोड इज 195.2, स्टैंडर्ड डेविएशन इज 16. कैलकुलेट Carl Pearson कोफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन. देखिए हमें मीन गिवन है एंड द मोड गिवन है, एंड वी कैन सी दैट द मीन इज मोर देन मोड, सो दैट मीन्स दैट वुड बी पॉजिटिव स्क्यूनेस. ठीक है, बट हमें तो वो देखिए अब कोफिशिएंट पूछा है तो हमें पूरा फॉर्मूला पे करना है. फॉर्मूला क्या होगा, मीन माइनस मोड डिवाइड बाई स्टैंडर्ड डेविएशन, दैट्स इट. वेरी सिंपल. सो लेट्स स्टार्ट विद दिस क्वेश्चन नंबर वन. कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस, आप कोएफिशिएंट मतलब समझ लो यहाँ पर क्या है, रिलेटिव मेजर पढ़ रहे हो. कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस, ठीक है, इसको मैं इस तरह डिनोट कर दूँ, एस के इक्वल टू मीन माइनस मोड डिवाइड बाय स्टैंडर्ड डेविएशन. सो दैट वुड बी 200 - 195.2 डिवाइडेड बाय 16, 4.8 डिवाइड बाय 16, दैट वुड बी 0.3. सो वी कैन से दैट देर इज लाइक दिस इज अ पॉजिटिव स्क्यूनेस, और वी कैन से द डिस्ट्रीब्यूशन बेसिकली गोइंग मूविंग टू राइट. ओके, कैसे भी कह सकते हो,
Now question number second. कैलकुलेट कार पियर्सन कोफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस ऑफ अ डिस्ट्रीब्यूशन. मीन गिवन है एंड मीडियन गिवन है. अब ध्यान से देखिए, यहाँ पर मोड गिवन नहीं है. जैसे मैंने बताया होगा ऐसा, मीन गिवन है एंड मोड गिवन है, बट अब हम सॉरी मीडियन गिवन है बट मोड गिवन नहीं है. सो इन दिस केस वी कैन फाइंड आउट मोड विद द हेल्प ऑफ विच फॉर्मूला, दैट इज 3 मीडियन माइनस 2 मीन. ओके, क्वेश्चन नंबर टू. हमें क्या गिवन है, देखिए मीन गिवन है दैट इज 3.41 एंड मीडियन गिवन है दैट इज 3.4. ठीक है, मोड निकाल लेते हैं, दैट इज 3 मीडियन माइनस 2 मीन. ठीक है, सो 3.4 × 3 − 2 = 3.41. That would be 10 × −6.82. ओके, सो मोड क्या आपके पास, आपके मोड के वाली क्या दैट इज 3.38. ठीक है, अब फॉर्मूला क्या होता है आपका, दैट इज मीन माइनस मोड डिवाइडेड बाय स्टैंडर्ड डेविएशन. स्टैंडर्ड डेविएशन आपको गिवन दैट इज 0.7. 3.41 − 3.38 डिवाइडेड बाय 0.7, सो दैट वुड बी 0.043. ओके, नाउ मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन नंबर थ्री. फॉर अ ग्रुप ऑफ 20 आइटम्स द समेशन ऑफ एक्स इज 1452 एंड द समेशन ऑफ एक्स स्क्वायर इक्वल टू 144,280 एंड द मॉड इज 63.7. फाइंड कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस. फॉर्मूला वही सेम रहेगा. ठीक है, दैट इज मीन माइनस मोड डिवाइडेड बाय स्टैंडर्ड डेविएशन. बट हमें यहाँ पर तीनों में से कुछ भी गिवन नहीं है, ना मोइन ना मोड ना मीडियन ना स्टैंडर्ड डेविएशन, कुछ भी गिवन नहीं है. दैट मीन्स इन दिस केस वी नीड टू, अच्छा सॉरी मोड गिवन है. ठीक है, मोड गिवन है, तो हम क्या करना है बेसिकली, सिंपल है. हमको मेनली एक तो मीन निकालना है, मीन तो निकल आएगा दैट इज समेशन ऑफ एक्स डिवाइड बाई एन एंड नाउ वी नीड टू कैलकुलेट दी स्टैंडर्ड डेविएशन. सो क्वेश्चन नंबर थ्री, देखिए मीन कैसे निकालेंगे. मीन वुड बी इक्वल टू समेशन ऑफ एक्स डिवाइड बाई एन, दैट वुड बी 1452 डिवाइड बाई 20, दैट इज इक्वल टू 72.6. देन स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है. स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला क्या होता है आपका, समेशन ऑफ एक्स स्क्वायर डिवाइड बाई एन माइनस मीन का स्क्वायर. मीन तो हमने निकाल ही लिया, समेशन ऑफ एक्स स्क्वायर कितना गिवन है 144,280 डिवाइड बाय 20 माइनस 72.6 का होल स्क्वायर, इसका अंडर रूट, दैट्स इट. सो दैट वुड बी 7,240 माइनस 7,276, दैट वुड बी 44.08. आई एम राइट, आ गया. बस अब ये निकालना था, दैट इज मीन कितना गिवन आपको 72.6 हमने निकाल लिया. मोड 44 सॉरी मोड गिवन था आपको दैट इज 63.7 एंड स्टैंडर्ड डेविएशन इज दैट इज 44.08, दैट इज इक्वल टू 0.202. ऑलराइट, नाउ मूविंग टू नेक्स्ट. The sum of 20 observations is 300. Its sum of squares is 5000 and median is 15. Find coefficient of skewness and the coefficient of variation. तो coefficient of skewness के लिए फॉर्मूला क्या था, दैट इज मीन माइनस मोड डिवाइड बाय स्टैंडर्ड डेविएशन. ठीक है, अब मीन तो हमने आपका निकल लिया है, कोई दिक्कत ही नहीं इसमें आपको. 300 डिवाइड बाय 20 15 आ गया आपका,
नाउ वी नीड मीडियन गिवन है इसमें, मोड गिवन नहीं है इसमें, इस बार मीडियन गिवन है, तो मोड कैसे निकालेंगे? दैट इज 3 मीडियन -2 मीन करके निकला है, बट उसके लिए आपको क्या चाहिए? आपको चाहिए स्टैंडर्ड डेविएशन, तो निकल जाएगा आपका आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ तो बस इजी है ये भी, आपका पहले आप वही मीन निकालो, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालो जैसे मैं ऊपर निकाला था, देन 3 मीडियन -2 मीन करके आपका मोड मोड निकल आएगा। आगे आपका प्रोफेशनल स्किलनेस एंड प्रोफेशनल बेसिंग फॉर्मूला क्या होता है, सीओबी सीवी का, दैट इज स्टैंडर्ड डेविएशन डिवाइडेड बाय मीन इनटू 100, दैट्स इट। ओके सो क्वेश्चन नंबर 4 इज फॉर होमवर्क। नाउ मूविंग टू नेक्स्ट, दैट इज क्वेश्चन नंबर 5। फॉर अ मॉडरेटली स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सप्लाई ऑफ प्रोडक्ट ए, अर्थमेटिक मीन इज 100 एंड कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन इज 35%। पीएसएम कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस इज 0.2। फाइंड मोड एंड द मीडियन। पहले देखते हैं हमें गिवन का क्या है, मीन गिवन है 100, सीवी गिवन है आपको 35%, एंड दी इस बार आपको कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस गिवन है, हमें निकालने के मोड मीडियन निकालना है। सो देखिए पहले लिखते हैं हमें गिवन क्या क्या है, क्वेश्चन नंबर 5। देखिए मीन गिवन है आपको 100, ऑल राइट, एंड सी वी गिवन है आपको 35%, एंड आपको स्क्यूनेस गिवन है दैट इज इक्वल टू 0.2। अब हमें मीडियन भी निकालना है एंड मोड भी निकालना है, दोनों निकालना है, ठीक है। सो पहले सी वी का फॉर्मूला देखो क्या था आपका, देखिए सी वी का फॉर्मूला क्या था आपका, स्टैंडर्ड डेविएशन डिवाइड बाई मीन इन टू में 100, तो यहाँ देखिए आपको ये गिवन है, तो ये गिवन आपको दैट इज 35 इक्वल टू सेंडेशन गिवन है डिवाइड बाई 100 मल्टीप्लाई बाय 100, अच्छा गिवन ही पर कैंसिल, सो दैट इज इक्वल टू 35। ये सिंपल आगे आपका पास आ गया, ठीक है। नाउ अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है अच्छा मीन एंड मीडियन, मीन मीडियन एंड मोड निकालना है, ठीक है। तो बस फॉर्मूला लिखते हैं जरा, इसमें स्क्यूनेस का फॉर्मूला दैट इज इक्वल टू मीन माइनस मोड डिवाइडेड बाय स्टैंडर्ड डेविएशन 0.2 इक्वल टू 100 माइनस मोड डिवाइडेड बाय 35, ऑलराइट। सो बस यहाँ से आपका इजी हो जाएगा, 7 इक्वल 100 माइनस मोड, मोड विल बी 293, मोड आ गया। आप क्या निकालना आपको, मीडियन, मीडियन कैसे निकालेंगे, वही मोड इक्वल टू 3 मीडियन -2 मीन, मोड कितना गिवन आपको निकाला आपने, दिस मीडियन पता नहीं, एंड दैट वुड बी दिस, सो 3 मीडियन इक्वल टू 200 -93, सो मीडियन इक्वल टू 107 डिवाइड बाय 3, सो सॉरी तो प्लस हो जाएगा ना, यहाँ देखिए 200, सॉरी तो प्लस हो जाएगा, सो दैट विल बी 293, दैट इज इक्वल टू 97.67, ओके। सो दिस इज क्वेश्चन नंबर 5। नाउ मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3, सॉरी क्वेश्चन नंबर 6।
कंसिडर द फॉलोइंग डिस्ट्रीब्यूशन, मीन गिवन आपको दो डिस्ट्रीब्यूशन का, मीन मीडियन गिवन है एंड स्टैंडर्ड डिस्ट्रीब्यूशन गिवन है। पहले पूछा है कि डिस्ट्रीब्यूशन ए हैज़ द सेम डिग्री ऑफ वेरिएशन एज डिस्ट्रीब्यूशन बी। क्या पूछा है? सेम डिग्री ऑफ वेरिएशन दैट मीन्स वेरिएशन पूछ रहे तो हमें क्या निकालना है, दैट इज़ कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन दैट इज मीन डिवाइड बाई स्टैंडर्ड डिस्ट्रीब्यूशन, तो निकाल लेना आप उसको। देन पूछा है सेकेंड पार्ट है, दैट इज द बोथ डिस्ट्रीब्यूशन हैव द सेम डिग्री ऑफ स्क्यूनेस, सेम डिग्री ऑफ निकाल लेना भाई, वो भी इजी है, सब कुछ गिवन है। सो क्वेश्चन नंबर सिक्स इज फॉर हमारा मोमेंट ऑफ इनर्शिया। क्वेश्चन नंबर सेवन, कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस ऑफ फॉर अ डिस्ट्रीब्यूशन इज पॉइंट -0.4 एंड इट्स मीन इज 50 एंड कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन इज 40%। ऑब्टेन स्टैंडर्ड डिविजन मीडियन एंड द मोड ऑफ द गिवन डिस्ट्रीब्यूशन। ईजी है देखो, अब हफ्ता आपको अच्छे समझ आ गया होगा कंसेप्ट। देखिए स्क्यूनेस गिवन है आपको, नेगेटिव है ऑलरेडी। मीन गिवन है आपको, आपको सी बी गिवन है, सी बी सी का फॉर्म क्या निकालोगे आप, स्टैंडर्ड डिविजन निकालोगे क्योंकि मीन गिवन है आपको, ठीक है। स्टैंडर्ड डिविजन आ गया, अब आपको निकालना है मीडियन एंड मोड जो है, जैसा भी मैं ऊपर क्वेश्चन किया था फिफ्थ में वही सेम है। नाउ मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मार्क्स ऑब्टेंड बाय 90 स्टूडेंट्स इज गिवन बिलो। कंप्यूट अरिथमेटिक मीन मोड स्टैंडर्ड डेविएशन कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस। अच्छा आपको कंटिन्यूस सीरीज गिवन है, मीन निकाल लेना भी, मोड भी निकाल लेना, ये तो बहुत सिंपल है। अच्छा मैंने प्रैक्टिस क्वेश्चन के लिए मैंने ऐड किया था ये क्वेश्चन ताकि आपका लास्ट चैप्टर भी रिवाइज हो जाए। ऑल राइट, सो क्वेश्चन नंबर एट इज फॉर होमवर्क। नाउ मूविंग टू नेक्स्ट, दैट इज क्वेश्चन नंबर नाइन, यू आर गिवन द पोजिशन इन अ फैक्ट्री बिफोर एंड आफ्टर द सेटलमेंट ऑफ एन इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट, कमेंट ऑन द गेंस और लॉसेज फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ द वर्कर्स दैट ऑफ द एंड दैट ऑफ द मैनेजमेंट। अच्छा आपको ना दो सिचुएशन गिवन, दैट इज द बिफोर द डिस्प्यूट एंड द आफ्टर द डिस्प्यूट। सो देखिए नंबर ऑफ वर्कर्स बिफोर द डिस्प्यूट दैट इज 2400, आफ्टर दैट इज 2350, कम हो गए। एंड द मीन वेज पहले कितना, दैट इज अर्लियर दैट वाज 45.5 एंड नाउ इट इज 47.5, दैट मीन्स मीन वेजेस दैट मीन्स एवरेज ऑफ द वेज इंक्रीज। देन मीडियन दैट इज अर्लियर इट वॉज 48 एंड नाउ इट इज दैट इज 45। स्टैंडर्ड डेविएशन दैट मीन्स वेरिएशन, देखिए दैट इज अर्लियर इट वॉज 12 नाउ इट इज 10। हमें करना क्या, दैट मीन्स हमसे पूछा है, दैट इज कमेंट ऑन द गेन और लॉसेस फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ द वर्कर्स एंड दैट ऑफ द मैनेजमेंट। हमें वर्कर का भी ध्यान रखना है कि वर्कर के हिसाब से कोई भी कमेंट करना है एंड मैनेज के पॉइंट ऑफ व्यू से भी हमें कमेंट करना है दैट वट इज़ द डिफरेंस बिटवीन दीज सिचुएशंस। ओके सो देखिए हमें क्या गिवन है, नंबर ऑफ वर्कर्स गिवन है, मीडियन मीन गिवन है, स्टैंडर्ड डेविएशन है। सो देखिए कैसे करेंगे, तो हमें देखिए नंबर ऑफ वर्कर्स गिवन है, मीन गिवन है, तो पहले देखते हैं कि टोटल वेजेस पहले कितने थे और अब कितने हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, टोटल वेजेस बिफोर डिस्प्यूट देन टोटल वेजेस आफ्टर डिस्प्यूट्स ठीक है, टोटल कैसे कर लेंगे, एन मल्टीप्लाई बाय मीन ठीक है। तो एन इसमें इतना था, एन इसमें था आपका 2350 मल्टीप्लाई बाय मीन 45.5 मल्टीप्लाई बाय 47.5 दैट विल बी इक्वल टू रुपीज़ 1,09,200 एंड दैट वुड बी इक्वल टू 1,11,625। सो इन दिस केस वी कैन कमेंट दैट द टोटल वेज बिल हैज़ गोन अप आफ्टर द सेटलमेंट ऑफ डिस्प्यूट इवन दो द नंबर ऑफ वर्कर्स हैज़ डिक्रीज फ्रॉम 2,400 टू 2,350। दिस मीन्स दैट एवरेज वेज इज नाउ हायर। ओके सो आप इसको अपने वर्ड्स में लिख देना। तो ये हमने फर्स्ट पार्ट निकाल लिया, दैट मीन्स वी आर कमेंटिंग ऑन द बेसिस ऑफ द टोटल वेजेस।
अब हमें देखिए क्या गिवन था, एक तो मीन मीडियन मोड, सॉरी मोड तो नहीं, स्टैंडर्ड डेविएशन गिवन है। नाउ स्टैंडर्ड डेविएशन गिवन दैट दैट मीन्स वी कैन फाइंड आउट दी सी वी। तो कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन भी निकाल लेते हैं, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन बिफोर डिस्प्यूट एंड कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन आफ्टर डिस्प्यूट वो भी निकाल लेते हैं, पता चल जाएगा। सो फॉर्मूला का सबका स्टैंडर्ड डेविएशन जोड़ देगा मीन इनटू 100। सो अब इसमें क्या था, आपको देखिए 12 हो जाएगा डिवाइडेड बाय 45.5 मल्टीप्लाई बाय 100, सो दैट वुड बी 26.37% एंड दैट वुड बी 10 डिवाइड बाय 47.5 मल्टीप्लाई बाय 100, दैट इज इक्वल टू 21.05%। ओके, सो यहाँ पर आप देखिए क्या बोल सकते हो, दैट मीन्स जिस सी वी की वैल्यू कम होती है, हायर दी कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन, दैट मीन्स देर इज हाई वेरिएशन। ओके, दैट मीन्स एंड हुज सी वी इज लेस, वी कैन से दैट इज देर इज मोर कंसिस्टेंट। ओके, तो क्या बोल सकते, दैट मीन्स इज द वैल्यू ऑफ द कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन हैज़ डिक्रीज फ्रॉम 26% टू 25, दैट मीन्स वी कैन कंक्लूड दैट द वेजेस आर मोर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड आफ्टर द सेटलमेंट ऑफ दिस। ऑलराइट, तो हमने कमेंट कर लिया दैट इज ऑन द बेसिस ऑफ टोटल वेजेस एंड एज वेल एज ऑन द बेसिस ऑफ कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। नाउ हम निकाल सकते हैं, दैट मीन्स अब स्क्यूनेस चैप्टर पढ़ रहे हैं तो स्क्यूनेस भी निकाल लेते हैं, दैट मीन्स स्क्यूनेस बिफोर द डिस्प्यूट एंड स्क्यूनेस आफ्टर द डिस्प्यूट। स्क्यूनेस क्या डिफाइन करता है आपको, दैट इज डायरेक्शन, पॉजिटिव और नेगेटिव। ऑलराइट, सो इसमें कैसे निकालते हैं, मीन माइनस मोड, यहाँ पर मोड आपको गिवन नहीं है, सो मोड निकालना पड़ेगा यहाँ पर आपको, सॉरी पहले बिकॉज हमें मीडियन गिवन है, तो क्या निकालेंगे, 3 मीडियन माइनस 2 मीन। ठीक है, सो पहले मोड निकाल लेते हैं, 3 मीडियन माइनस 2 मीन। ठीक है, सो 3 मल्टीप्लाई बाय आपको मीडियन गिवन है बिफोर वाला, दैट इज 48 माइनस 2 मीन, मीन मीन हमने निकालना होगा, अच्छा सॉरी मीन तो गिवन है, दैट इज 45.5। ऑल राइट, दैट इज इक्वल टू 53। सो यहां पर देखिए क्या जाएगा, मीन माइनस मोड डिवाइडेड बाय स्टैंडर्ड डेविएशन दैट इज 12, तो जो नेगेटिव आएगा माइनस 7.5 डिवाइड बाय 12 दैट इज इक्वल टू माइनस 0.625। ओके, एंड इन दिस केस, अच्छा ये बिफोर वाला मोड निकाला है मैंने, ओके एंड आफ्टर वाला भी निकाले थे, 3 मीडियन माइनस 2 मीन करके, सो 3 मीडियन दैट इज इक्वल टू 45 3 माइनस 2 मीन दैट इज 47.5। सो 45 मल्टीप्लाई बाय 3 दैट इज इक्वल टू 35 माइनस 95 दैट इज इक्वल टू 40। सो यहाँ पर क्या जाएगा आपका, फोर्टी फाइव पॉइंट फाइव माइनस 40 डिवाइड बाय 10, सो दैट वुड बी इक्वल टू 47.5, so that would be 7
0.5 डिवाइड बाई 10 दैट इज इक्वल टू 0.75। सो इसको क्या बोलते हैं, दैट इज पॉजिटिव स्क्यूनेस एंड दैट विल नेगेटिव स्क्यूनेस। दैट मीन्स बिफोर द डिस्प्यूट द डिस्ट्रीब्यूशन इज द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेजेस इज नेगेटिवली स्क्यूड एंड आफ्टर द डिस्प्यूट दैट यू कैन से दैट दैट इज पॉजिटिव डिस्ट्रीब्यूशन इन द वेजेस। ओके सो दिस इज क्वेश्चन नंबर 9। Now moving to next, that is question number 10. The daily expenditure of 10 families is given below, and that is 0 to 20, and the last one is 80 to 100. Now we have frequency also, that is 13. It's a question mark, that means we need to find out the missing frequency, as well as which hai, if the mod is 44 and the Carpesson, hame nikalna Carpesson coefficient nikalna hai basically, theek hai, so easy hai वैसे तो question ये, चलिए start करते हैं इसको, question number 10. अगर जीवन आपको देखिए डेली एक्सपेंडिचर एंड द फ्रीक्वेंसीज, डेली एक्सपेंडिचर गिवन स्टार्टिंग फ्रॉम 0 टू 20, 20 टू 40, 40 टू 60, 60 टू 80 एंड 80 टू 100। फ्रीक्वेंसीज कितने दिन आपको देखिए 13। नेक्स्ट वाली जो फ्रीक्वेंसी वो मिसिंग है, सो नेक्स्ट को x सेलेक्ट कर लेते हैं, देन 27, देन नेक्स्ट भी आपकी मिसिंग है सो उसको y सेलेक्ट कर लेता हूँ, एंड देन लास्ट वन इज 16। सबका टोटल कर लेते हैं, दैट इज 56 प्लस x प्लस y, ऑलराइट। एंड आपको पता है कि अगर हम सबका टोटल करेंगे, टोटल फ्रीक्वेंसी कितनी आपकी 100 है, ठीक है 100 है आपकी, तो दैट इज 56 प्लस एक्स प्लस वाई दैट इज इक्वल टू 100, सो x प्लस वाई दैट इज इक्वल टू 144 आ जाएगा अभी, ऑल राइट। अच्छा वहाँ से क्या पूछा है, तो मॉड गिवन हमें, मॉड गिवन है दैट इज 44 गिवन है, तो आप लाइक कहाँ पे करेगा, वो आपका लाइक करेगा इस केस में, यहाँ पे लाइक करेगा, ठीक है। तो मोड का देखिए फॉर्मूला क्या बनता है आपका, देखिए जब वो निकालते हैं दैट इज एल प्लस डेल्टा वन प्लस डेल्टा वन प्लस डेल्टा टू, ये निकालते हैं एंड इनटू में आई दैट इज डिफरेंस बिटवीन द क्लास इंटरवल्स, ये निकालते हैं। सो मोड कैसे निकालेंगे, 40 प्लस डेल्टा वन कैसे निकालते हैं, डेल्टा वन इक्वल टू फ्रीक्वेंसी करंट फ्रीक्वेंसी माइनस प्रीवियस फ्रीक्वेंसी, एंड डेल्टा टू कैसे निकालते हैं, करंट फ्रीक्वेंसी माइनस नेक्स्ट फ्रीक्वेंसी। सो दैट इज डेल्टा वन से देंगे दिस माइनस दिस, सो दैट इज 27 माइनस एक्स डिवाइडेड बाय 27 माइनस एक्स प्लस 27 माइनस वाई मल्टीप्लाई बाय 20, सो दैट वुड बी 40 प्लस 27 माइनस एक्स डिवाइडेड बाय, ये तो 54 माइनस एक्स माइनस वाई हो गए आपका, ठीक है मल्टीप्लाई बाय 20। ओके सो देखिए यहाँ पर क्या है, एक्स प्लस वाई 44 है, यहाँ दोनों नेगेटिव हैं, तो इसको हम ऐसे ले सकते हैं 40 प्लस 27 माइनस एक्स डिवाइड बाई 54 माइनस 44 इंटू में 20, ठीक है
and some mode that would given down, that is 44. तो 44 के इक्वल करते हैं, ठीक है। तो वहाँ से आप देखिए एक्स की जो वैल्यू है आपकी डबल करिए तो आपके पास सही देखिए 25। अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है वाई। सो एक्स की वैल्यू 25 आई ना, तो यहाँ पर देखिए 13 ये कितना है, 25, 27 ये 16 है, 40 कितना 100 है। सो माइनस करना अब 19, दैट्स इट। और हमें क्या निकालना है इसमें, अच्छा मेन तो हमें इसके लिए सुनाना है, तो बस स्क्रीनेस ही मानना, दैट इज मीन माइनस मोड तो आपने गिवन ही आपको, डिवाइड बाई स्टैंड डिविजन। स्टैंड डिविजन कैसे निकालोगे, आपका फॉर्म लगा देगा इन द केस ऑफ द कंटिन्यूस सीरीज, दैट इज समेशन फ्रीक्वेंसी ऑफ एक्स स्क्वायर डिवाइड बाई एन माइनस मीन का होल स्क्वायर, अंडर रूट मारेगा मल्टीप्लाई बाई आई, आई को मल्टीप्लाई करने वाला ना, ओके। सो इसका आप कर लेना, मैं आंसर यहाँ लिख देता हूँ। यहाँ पर देखिए आपका जो स्टैंडर्ड डेविएशन आएगा दैट इज इक्वल टू 25.3, ओके। एंड जब कार्ल पियर्सन निकालोगे दैट वुड बी इक्वल टू 0.237, ओके। नाउ मूविंग टू नेक्स्ट, दैट इज क्वेश्चन नंबर 11 गिवन है आपको, दैट इज Q1 18। अच्छा ये आपका नेक्स्ट आपका हो गया, देखिए हमने जो पढ़ा था अभी ये पार्ट, देखिए हमने अभी ये फर्स्ट पार्ट कवर किया है, मेजर्स ऑफ स्क्यूनेस अंडर कार्ल पियर्सन। नाउ वी आर गोइंग टू स्टडी अनदर, दैट इज इन द केस ऑफ बाउलीज। सेकंड पार्ट आई हम निकाल रहे हैं स्क्यूनेस अंडर बाउलीज, ठीक है। कैसे निकालने हैं, देखिए देखिए बॉलीज बेसिकली जो है वो किस पे रिलाई है, दैट इज ऑन द बेसिस ऑफ क्वार्टाइल डिवीजन, क्वार्टाइल, ठीक है। तो क्वार्टाइल जब हमने रेंज पढ़ा था, हमने क्या पढ़ा, दैट इज Q3 - Q1, ठीक है। तो देखिए अगर हम मैं एक बार ग्राफ बनाऊँ, ये क्या आपका मोड, ये क्या आपका मीन एंड ये आपका मीडियन। इन दिस केस का तो आपका मीन इज मोर देन मोड, यही होता आपको, दैट इज उसको क्या होते हैं, दैट इज हम इसको बोलते हैं पॉजिटिव स्क्यूड, ठीक है। तो इसमें होता क्या है, जैसे देखिए वैसे तो होता क्या है कि जब आपका डेटा सिमेट्रिक होता है, सिमेट्रिक होता है तो आपको मैंने बताया था कि दैट द डिस्टेंस बिटवीन दी Q1 एंड मीडियन, ठीक है। मैं ये आई थिंक आपको समझ नहीं आया होगा, Q2 के यहाँ पर मीडियन है, ये क्या है, ये मीडियन की लाइन है, ये मीडियन है यहाँ पर, ठीक है। दिस इज द मीडियन एंड द डिस्टेंस बिटवीन द मीडियन एंड Q1 and the Q2 and Q3, they are equidistant, that means they are same, distance between these are same। अब होता क्या है कि इनमें अगर difference, अगर slightly कोई difference होता है so that is asymmetric distance हो जाता है। जैसे कि मैं अगर data बनाऊँ ऐसा, ये है Q1, ये है Q2 and ये है Q3,
इस केस में लगा दो, देखो ये क्या है मीडियन आपका, अब यहाँ पर क्या है कि मीडियन से लेकर यहाँ तक डिस्टेंस वो बड़ा है ये कम है, ठीक है। तो इन दिस केस क्या होगा, क्यू थ्री इज मोर देन क्यू वन, सो इसमें क्या होगा आपका पॉजिटिव स्क्यूड बन जाएगा आपका। एंड वेन क्यू वन इज मोर देन क्यू थ्री देन इट इज केस ऑफ नेगेटिव, ठीक है। सो यहाँ पर जो बाउलीज हैं वो क्वाड्रेंट डेविएशन के बेसिस पे निकालते हैं। तो इसमें भी आपको देखिए दो ही केस पढ़ने हैं, दैट इज द रिलेटिव एंड द एब्सोल्यूट मेजर। सो एब्सोल्यूट मेजर देखिए कैसे निकालेंगे, दैट इज क्यू थ्री माइनस क्यू वन, दैट्स इट, क्यू थ्री माइनस क्यू वन, दैट्स इट। बट इन द केस ऑफ रिलेटिव कैसे निकालना है आपको, क्यू थ्री माइनस क्यू वन सॉरी प्लस माइनस टू मीडियन डिवाइड बाय क्यू थ्री माइनस क्यू वन, ऑल राइट। मोस्ट तो यही पूछते हैं रिलेटिव मेजर पूछेंगे, अब से तो कोई नहीं पूछता, तो आपको रिलेटिव मेजर ध्यान रखने देना है, मेजर फॉर्मूला आपको यही याद रखना है, ऑल राइट। सो लेट्स डू सम क्वेश्चन ऑन दिस, क्वेश्चन नंबर दैट इज 11। गिवन क्यू वन इज 18, क्यू थ्री इज 25, देखो बता लिया कि क्यू थ्री इज मोर देन क्यू वन, दैट इज दैट वुड बी पॉजिटिव स्क्यू, मेन गिवन है मोड गिवन है, नाउ वी नीड टू कैलकुलेट दी बॉलेज कोफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस, दैट इज क्यू थ्री प्लस क्यू वन माइनस टू मीडियन डिवाइड बाय क्यू थ्री माइनस क्यू वन। सो क्यू वन की वैल्यू गिवन है, क्यू थ्री की गिवन है हमें, तो वैल्यू बट हमें क्या गिवन नहीं है, हमें मीडियन गिवन नहीं है। तो मीडियन कैसे निकालेंगे, दैट इज थ्री मीडियन माइनस टू मीन करके निकाल लेना मीडियन, ठीक है। सो दिस क्वेश्चन इज फॉर होमवर्क, मूविंग टू नेक्स्ट, फाइंड द कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस फ्रॉम द फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन, डिफरेंस बिटवीन द टू क्वार्टर्स दैट इज क्यू थ्री माइनस क्यू वन गिवन है 8। अच्छा मुझे कैसे पता था कि क्यू थ्री माइनस क्यू वन ही होगा, क्यू वन माइनस क्यू थ्री भी हो सकता है, तो डिफरेंस है वो क्या आपको पॉजिटिव गिवन है, पॉजिटिव 8 गिवन है, तो इसलिए मैंने बोला दैट इज क्यू थ्री माइनस क्यू वन इज इक्वल टू 8। देन समेशन ऑफ टू क्वार्टर्स दैट इज क्यू थ्री प्लस क्यू वन इज इक्वल टू 22। देन मोड गिवन है एंड दी मीन गिवन है, अगेन आपको मीडियन गिवन नहीं है, तो मीडियन कैसे निकालना है, दैट इज थ्री मीडियन माइनस टू मीन करके आप मीडियन निकालना एंड देन फाइंड द कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस, मैं सारी वैल्यू को पुट फॉर्मूला से पुट अप करना, दैट्स इट। नाउ मूविंग टू नेक्स्ट, दैट इज इन अ फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन द कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस बेस्ड ऑन क्वार्टाइल्स इज 0.6, यानी कि बॉलीज आपको गिवन है कोएफिशिएंट 0.6। इफ द सम ऑफ द अपर एंड द लोअर क्वार्टाइल्स दैट मीन्स क्यू थ्री प्लस क्यू वन कितना गिवन है आपको 100 एंड इट्स मीडियन 38 गिवन है, फाइंड द वैल्यूज ऑफ द अपर एंड लोअर क्वार्टाइल्स, फाइंड द वैल्यू ऑफ द अपर एंड लोअर क्वार्टाइल्स, ये क्वेश्चन मैं कर रहा था, दैट इज क्वेश्चन नंबर 13। देखिए आपको बॉलीज का आपको गिवन है कितना 0.6, ठीक है, आपको गिवन है क्यू थ्री प्लस क्यू वन दैट इज इक्वल टू 100, मीडियन गिवन है दैट इज इक्वल टू 32, ओके। हमें निकालना है द वैल्यू ऑफ क्यू थ्री एंड क्यू वन, तो पहले तो फॉर्मूला देख लेते हैं, एक्स के बी दैट इज इक्वल टू क्यू थ्री प्लस क्यू वन माइनस टू मीडियन डिवाइडेड बाय क्यू थ्री माइनस क्यू वन, 0.6 इक्वल टू 100 माइनस ये कितना हो जाएगा आपका, दैट इज इक्वल टू 76 डिवाइडेड बाय क्यू थ्री माइनस क्यू वन, ठीक है। सो क्यू थ्री माइनस क्यू वन इक्वल टू 24 डिवाइडेड बाय 0.6 दैट इज इक्वल टू 40। सो बस क्यू थ्री प्लस क्यू वन इक्वल टू 100 गिवन है एंड क्यू थ्री माइनस क्यू वन दैट इज इक्वल टू 40 कैंसिल, सो दैट इज क्यू थ्री इक्वल टू ये तो 140 डिवाइडेड बाय 2 दैट इज इक्वल टू 70, ठीक है। तो क्यू वन दैट इज इक्वल टू 30, दैट्स इट। मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, फॉर ए डिस्ट्रीब्यूशन बॉलीज कोएफिशिएंट गिवन आपको माइनस पॉइंट माइनस 1.3
मीडियन गिवन है, वैल्यू ऑफ द थर्ड क्वार्टाइल एंड इज 3 टाइम्स द वैल्यू ऑफ द फर्स्ट क्वार्टाइल, कैलकुलेट क्वार्टाइल ऑफ द कोफिशिएंट ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। क्या पूछ रहे हैं आपको, देखिए पूछा क्या है, क्वार्टाइल कोफिशिएंट ऑफ ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि डिस्पर्जन का आपसे कोफिशिएंट पूछ रहे हैं किसमें, क्वार्टाइल में। देखिए क्वार्टाइल आप जब निकालते हो, एक तो आपका इंटर क्वार्टाइल रेंज कैसे निकालते हो, Q3 - Q1। क्वार्टाइल डेविएशन कैसे निकालते हो, Q3 - Q1/2। उसका कोफिशिएंट कैसे निकालते हो, Q3 - Q1/Q3+Q1। आपसे वही पूछ रहे हैं, ठीक है। तो एक समेशन पूछ रहे हैं, मतलब एक तो समेशन निकालना है दोनों का और दोनों में डिफरेंस निकालना है। सो अब आपसे क्या पूछा था हमसे, अच्छा बोल रहे हैं कि यहाँ पर कि जो थर्ड क्वार्टर की जो वैल्यू है वो 3 टाइम्स है किसकी, फर्स्ट क्वार्टर की, ठीक है। हमें मीडियन गिवन है एंड दी नेगेटिव वैल्यू ऑफ दी बॉलिस को एफिशिएंट। सो क्वेश्चन नंबर 14 करते हैं। देखिए हमें गिवन है एस के बी नेगेटिव दैट इज -1.3, ठीक है, एंड गिवन है Q3 = 3Q1 एंड मीडियन ऑल्सो गिवन दैट इज इक्वल टू 56। नाउ जस्ट पुटिंग ऑल दिस फॉर्मूलाज वैल्यूज इन द फॉर्मूला, Q3 + Q1 कैसे निकालोगे, दैट इज इक्वल टू Q3 + Q1 दैट इज 4Q1 लिख सकते हैं इसको, तुम लिख सकते हैं इसको तुम, ठीक है, -2 मीडियन दैट इज इक्वल टू 112, ठीक है, डिवाइड बाय Q3 - Q1 कैसे कर सकते हो, दैट इज 3 - 1 दैट इज 2, 2 आ जाएगा फिर आपका, 2 ही आ जाएगा आपका, ठीक है। सो तो यहाँ से आप क्या निकालोगे, Q1 निकालना, दैट वुड बी इक्वल टू 16.96 एंड Q3 आ जाएगा दैट इज इक्वल टू 50.88। बस अब आपको निकालना दैट इज कोएफिशिएंट ऑफ क्वार्टाइल डेविएशन दैट इज इक्वल टू Q3 - Q1 डिवाइड बाई Q3 + Q1, ठीक है। सो बस वैल्यू पुट करते हैं, यू विल गेट 0.5 आंसर, ऑलराइट। नाउ मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15। इफ द क्वार्टाइल डिवीजन ऑफ दिस स्क्यूनेस इज 0.5, क्वार्टाइल डिवीजन का तो आपका देखिए Q3 - Q1/2 दैट इज इक्वल टू 4 दैट इज इक्वल टू 8। सो क्या रहेगा आपका, Q3 - Q1 दैट इज इक्वल टू 16 एंड द फर्स्ट क्वार्टल इज 16 गिवन है, सो वहाँ से आपको Q3 निकाल हो गई। देन वी नीड टू फाइंड आउट दी मेन, इजी क्वेश्चन है। सो दिस क्वेश्चन नंबर 15 इज फॉर होमवर्क। नाउ क्वेश्चन नंबर 16, द मीन मोड एंड द क्वार्टल डिवीजन ऑफ अ डिस्ट्रीब्यूशन इज दिस, इफ इट्स बॉलिस डिस्ट्रीब्यूशन इज 1/3, फाइंड द वैल्यूज ऑफ टू क्वार्टाइल्स एंड ऑल्सो स्टेट द एम्पिरिकल रिलेशनशिप बिटवीन द मीन मोड एंड मीडियन। ये भी ईजी है, सबकी वैल्यू निकाल लेना, कुछ भी नहीं है इसमें, ठीक है। सो क्वेश्चन नंबर 16 इज ऑल्सो फॉर होमवर्क। नाउ क्वेश्चन नंबर 17, हमें गिवन है एक डेटा दैट इज इन द फॉर्म ऑफ कंटिन्यूस सीरीज एंड वी नीड टू फाइंड आउट द बॉलिस कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस। फॉर्मूला आपको पता ही है, Q3 + Q1 - 2 मीडियन डिवाइड बाय Q3 - Q1। अब आपको पता है लाइक हाउ टू कैलकुलेट द Q1 एंड Q3 इन द केस ऑफ कंटिन्यूस सीरीज, वी हैव डिस्कस इन डेप्थ इन द प्रीवियस चैप्टर, ठीक है। सो आप इसको निकालना, Q1 भी निकालना, Q3 भी निकालना विद हेल्प ऑफ पोजिशन, ठीक है ना। देन मीडियन भी निकालना है आपको, वो भी निकलेगा आपका। सो दिस क्वेश्चन नंबर 17 इज फॉर होमवर्क। मूविंग टू क्वेश्चन नंबर 18, अच्छा दिस इज द अनदर टॉपिक। सो क्लास विद दिस वी हैव फिनिश्ड द फर्स्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर दैट इज स्क्यूनेस मूवमेंट्स एंड कर्टोसिस। सो स्क्यूनेस इज फिनिश्ड, ओके। सो इन द नेक्स्ट वीडियो लेक्चर आई विल स्टार्ट विद द मूवमेंट।
for and if I see the whole chapter, the moment I told you that this chapter is very tricky, I said just because of the moment. Okay, so I hope you have understood very well. Thank you.